अस्सलामुअलैकुम। आज आप अपने व्यूअर्स के लिए लाए एक नई वीडियो। कोर्सेर मैकेनिकल कीबोर्ड कंडीशन आप चेक कर ले, पन्नी भी लगी हुई है इस पे, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन पे, सिंगल लाइट है ये। कोर्सेर गेमिंग के 68 मैकेनिकल कीबोर्ड, फ्रेश पीस है। पीछे की कंडीशन बैक कंडीशन, सिंगल लाइट है। लाइट आप चेक कर ले, फ्रेश पीस है। ये इसकी ब्रांडेड वायर है, ओरिजिनल केबल है, सील्ड पीस है। ओरिजिनल केबल के साथ है। रेड स्विचेस है, चेरी एमएस के स्विचेस है। ये देख ले आप स्विच। अच्छा, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। इंशाल्लाह आपको और वीडियोस मिलती रहे।